एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक सुंदर गोल्डफिंच चिड़िया रहती थी। लोग कहते थे कि जिसके घर ये चिड़िया बैठती वहां खजाना छुपा होता है। एक दिन रामू नाम का लड़का इस चिड़िया को अपने घर के पेड़ पर देखता है। वो बेहद उत्साहित हो जाता है और सोचता है शायद मेरे घर में खजाना छुपा है। वो पूरी रात जागकर अपने घर की दीवारों, फर्श और खाने में खजाना ढूंढता रहा। सुबह होते होते वो थक कर बैठ गया। तभी उसे एक पुरानी संदूक दिखाई दी। रामू का दिल तेजी से धड़कने लगा। संदूक खोलने पर उसमें सिर्फ एक पुराना पत्र था। पत्र में लिखा था, खुशियां खजाने में नहीं अपनों के साथ होती हैं।